वेलकम टू मीट्स ऑडियो एम्पलीफायर सर्किट। आज की वीडियो में मैं आपको ये रिक्वेस्ट के ऊपर वीडियो बना रहा हूँ। दोस्तों, आपको इसकी साउंड टेस्टिंग चाहिए थी 200 वाट के बोर्ड के साथ, तो मैंने कम्युनिटी टैब में डाला हुआ था। तो दोस्तों, मैं वेट कर रहा था कि मैं आपको 200 प्लस 200 वाट की साउंड टेस्टिंग दूँ, यानी कि स्टीरियो बना के। लेकिन अभी तो कंपोनेंट वगैरह की वो दिक्कत है, तो अभी मैं आपको सिर्फ एक बोर्ड यूज़ कर रहा हूँ 200 वाट की। मैं सोच रहा था कि आपको 200 प्लस 200 वाट की यानी कि स्टीरियो की साउंड टेस्टिंग दूँ दोस्तों। और ये बोर्ड काफ़ी ज़बरदस्त है। इसकी पीडीएफ तो अपलोड है दोस्तों, आप पुरानी वीडियो में देख सकते हैं, आपको पीडीएफ फाइल मिल जाएगी इसकी। और जो इसकी आउटपुट कोयल वगैरह और यहाँ पे एक रेजिस्टेंस लगेगी जो कि 10 ओम की, वो मैंने इसकी बैक साइड में लगा दी है। आउटपुट कोयल है वो आपको कम से कम 16-17 टर्न की देनी होगी, 18 टर्न की, तो वो भी मैंने बैक साइड से लगा दिया, कॉपर साइड से। तो दोस्तों, ये जो इसको स्टूडियो मैंने बना दिया है दोस्तों। क्या किया मैंने कि इलेक्ट्रो इंडिया की जो TDF 2050 की जो बोर्ड है वो मैंने एक यूज़ किया है एक चैनल के लिए। और दोस्तों, स्टीरियो में ही मज़ा है दोस्तों। मोनो सर्किट में आप साउंड का मज़ा, जो अगर म्यूज़िक लवर हैं तो आप मोनो सर्किट में आपको म्यूज़िक का मज़ा बिल्कुल नहीं आएगा दोस्तों। और स्टीरियो में आपको अगर साउंड लवर है तो आप जानते होंगे कि जो म्यूज़िक लवर हैं वो स्टीरियो के अलावा किसी मोनो सर्किट का यूज़ नहीं करते दोस्तों। तो इस पर एक चैनल की इनपुट दी है और आउटपुट ले लिया है, और इसमें एक चैनल की इनपुट और आउटपुट है, यानी कि दोनों स्टूडियो हो गया दोस्तों। लेकिन इसकी जो आउटपुट है इसकी ज़्यादा होगी, जैसे कि 200 वाट की बोर्ड है और इसकी तो आप जानते हैं TDF 2050 है, तो कितनी आउटपुट होगी दोस्तों। उससे पहले मैं कनेक्शन बता देता हूँ, समझा देता हूँ दोस्तों थोड़ी सी। ये ब्लूटूथ पैनल आप देख रहे हैं, इससे जो आउटपुट होगी, यानी कि इससे जो आउट निकलेगी ऑडियो की सिग्नल की, वो इसमें इनपुट करेंगे हम इसकी ऑडियो इन में। उसके बाद इसकी जो आउट होगी वो 2 चैनल की होगी, जैसा कि जानते हैं दोस्तों कि ये 2 चैनल की आउटपुट ये हमें देता है। 2 चैनल की ये सर्किट है, 2 चैनल की टोन कंट्रोल है, तो दोनों चैनल इसमें हम फीड करेंगे। इसकी जो आउटपुट होगी वो इसमें डालेंगे दोस्तों, और इसकी जो आउटपुट होगी वो मैंने एक चैनल की इसमें दे दी है और एक चैनल की आउटपुट इसमें दे दी है दोस्तों। तो ये जो सर्किट है दोस्तों, इसको कम से कम चाहिए 40-0-40, यानी 30-0-30 इस पे देंगे दोस्तों, तो इसकी जो आउटपुट है वो आपको अच्छी मिलेगी। अगर आप इससे अच्छा आउटपुट लेना चाहते हैं, अच्छी वाटेज लेना चाहते हैं, तो आपको 30-0-30 का यूज़ करना होगा। और सब कुछ सेम है दोस्तों, सिर्फ एक बोर्ड मैंने और इसमें सेम पावर सप्लाई से कनेक्ट किया है, देख सकते हैं 4 कैपेसिटर लगा दिया है, और इसको भी प्लस माइनस और ग्राउंड चाहिए, तो सेम सप्लाई सेम कनेक्शन से इसको भी कनेक्ट कर दिया है मैंने। देख सकते हैं इसमें लाइन दे चुका हूं मैं, और ब्लूटूथ के ज़रिए ही हम प्ले करने वाले हैं दोस्तों। तो आप हेडफोन का यूज़ ज़रूर कीजिए दोस्तों। हेडफोन आप लगा सकते हैं ताकि आपको समझ में आ सके इसकी साउंड क्वालिटी कैसी है। मैं आपको NCS सॉन्ग प्ले करके दिखाऊँगा और NCS प्ले कर सकता हूँ दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं।
तो दोस्तों अभी तक इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। और इसमें जो बेस है, कुछ दोस्तों को इसकी बेस जो है काफ़ी ज़्यादा लगती है, तो मैं आपको फ्यूचर में इसकी बेस जो है डाउन करके दिखाऊंगा, इसमें क्या कंपोनेंट चेंज करने हैं, तो मैं फ्यूचर में आपको बताऊंगा दोस्तों। तो अभी तक के लिए इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो में। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छा लगा होगा, अच्छा लगे तो लाइक कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में दोस्तों।